बड़ी खबर पश्चिम बंगाल के मालदा से आ रही है, जहां मंगलबाड़ी में टीएमसी नेता दिलीप साहा के फ्लैट में नोटों का पहाड़ मिला है। टीएमसी नेता दिलीप साहा के ठिकाने से पुलिस ने 2 करोड़ 40 लाख से ज्यादा कैश बरामद किया। पुलिस के मुताबिक बिल्डिंग टीएमसी नेता दिलीप साहा की है, जबकि जिस फ्लैट से कैश बरामद हुआ उसे पिंटू सरकार ने किराए पर लिया था। पुलिस ने पिंटू के फ्लैट से 20 ग्राम सोना, एक लैपटॉप भी बरामद किया। साथ ही बिल्डिंग से दूर एक गैराज के पास कफ सिरप की 9000 बोतलें भी बरामद की गई हैं। पुलिस इस बरामदगी के साथ ही 3 आरोपियों पिंटू सरकार, गोपाल चाकी और सुशांत हल्दर को गिरफ्तार किया है। इससे पहले